काफी लोगों की डीएम आ रखे भैया चैन में से बहुत ज्यादा नॉइस आ रही है हमारी पल्सर में से। अब मैं बताया तो भाई चैन नॉइस तब होती है जब आपकी चैन या तो बहुत ज्यादा सूख रखी है या आपकी चैन ढीली हो रखी है और नीचे लटकने लग रही है। तो एक अच्छा सा ल्यूब ले लो, जब भी अपनी बाइक को वॉश करवा के घर पे लाओ, जब सूख जाए आपकी बाइक उसके बाद उस पर ल्यूब मार दो। अभी जैसे मेरी जो चैन है वो सूखी पड़ी है, एक बार दिखा दियो भाई, ये सूख रखी है, इसको अभी ल्यूब की नीड है, बिल्कुल सूखी पड़ी है। अब इस पे ल्यूब करूंगा ना जब मैं, तो बाइक जब चलाऊंगा अलग ही फील हो जाएगा कि हाँ भाई चैन मक्खन की तरह चल रही है। तो इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। थैंक यू सो मच।